A very good morning students, how are you? Today we are going to start your Learn Enjoy part 2. Now open page number 1. First of all we will read this heading sound of I. Students, आज मैम आपको साउंड ऑफ आई रीड करना सिखाएंगे. ओके यहाँ देखिए पिक्चर्स बने हुए हैं, इनको हमें आइडेंटिफाई करने हैं, देन उनकी स्पेलिंग यहाँ पर लिखनी भी है और रीड भी करना है उसको. ओके लेट्स सी. पिन की पिक्चर बनी हुई है, स्पेलिंग हम इसकी देखेंगे PIN पिन, प इन पिन. नेक्स्ट पिक्चर देखिए, बॉय कुछ सिप कर रहा है. ओके कप से, क्या लिखेंगे इसकी स्पेलिंग SIP सिप, स इप सिप. जैसे मैम कर रही है रीड वैसे ही आपको करना है. नेक्स्ट पिक्चर देखिए, जिप की बनी हुई है. ओके ये हमारी ड्रेसेस में भी लगी होती हैं, बैग्स में भी लगी होती हैं. ठीक है, इसकी स्पेलिंग देखिए ZIP जिप. ओके ज इप जिप. फिग की पिक्चर बनी हुई, एक फ्रूट्स होता है. ठीक है, एक फ्रूट होता है ना, इसकी स्पेलिंग देखिए FIG फिग, FIG फिग. नेक्स्ट पिक्चर हिल की बनी हुई है. हिल क्या होते हैं? पहाड़ होते हैं ना. स्पेलिंग देखिए इसकी HILL हिल, ह इल हिल. बिब की पिक्चर बनी हुई है, बच्चों के नेक में हम लोग यूज़ करते हैं. ठीक है, छोटे बच्चों के. क्या लिखेंगे इसकी स्पेलिंग? BIB बिब, BIB बिब, ब इब बिब. नेक्स्ट पिक्चर देखिए, किक की है, बॉय कोई बॉल किक कर रहा है. ओके KICK किक, KICK किक, क इक किक. नेक्स्ट पिक्चर किंग की दी हुई है, स्पेलिंग देखिए इसकी KING किंग, क इंग किंग. नेक्स्ट पिक्चर फिश की दी हुई है. फिश की स्पेलिंग यहाँ देखेंगे हम लोग FISH फिश, फ इश फिश. स्पीक अगेन स्टूडेंट्स. PIN पिन, SIP सिप, ZIP जिप, ZIP जिप, FIG फिग, HILL हिल, BIB बिब, KICK किक, KING किंग, FISH फिश. डू प्रैक्टिस. टेक केयर. बाय बाय.